जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरी है, साथ में इसके एक बच्चा है। ये बच्चा आप देख लें माशाल्लाह, लैलपुरी बीतल ब्लैक ब्यूटी में बच्चा है। ये देख लें माशाल्लाह, ब्रीक पशम में है, डबल हड्डी में बच्चा है जी। ये आप इसकी फ्रंट से फेस ब्यूटी चेक कर लें, तोतान कोट में है। कान चेक कर लें, वाइट आइज में माशाल्लाह। ये कितने महीने का बच्चा है? 20 दिन का माशाल्लाह। ये चेक करें जी माशाल्लाह, खूबसूरत बच्चा है जी। ये देखें, और ये बकरी देख लें। ये किनवा सूआ सी एदा? पहला सूआ सी। ठीक हो गया। मुँह की है बकरी? ये दोंदी है जी, पाठा ये दोंदी। ठीक हो गया। दुध किन्ना दे थल्ले? चेक कर लो। ये देख लें जी आप, इसका हवाना देख लें पीछे से। ये देखें, टक्का नहीं लगा? नहीं। दुध की तरह धार मार के थाना। ये देखें जी, ये दूसरा हवाना देख लें। हवाना इसका बिल्कुल ठीक है। ये कितना दुध होना है थल्ले? 1.5 किलो। ठीक हो गया। बच्चे जरा छड़ना जरा। ये जी बच्चा देख लें माशाल्लाह, खूबसूरत बच्चा है। बच्चा ब्रीडर क्वालिटी का है जी माशाल्लाह। डिमांड की कर रहे हो इन्हां दी? 1.5 मंगते, देनी किन्ने दी? दस दो ना तुसी। पक्की आवाज हाँ ना, जितो रुपया नहीं ना घटाना। मैनू ਇਹਦਾ फुल एंड फाइनल रेट दसना, जितो 1 रुपया नहीं घटाना। मैं उस तो बाद नहीं कहना, पक्की आवाज देनी है। ठीक है। 140 का तुसी पहले भी किया ना, मैनू पक्की आवाज दे दो, उस तो बाद नहीं मैं कहना। हाँ जी। 1.35 तो थोड़ी बहुत कमी पेशी कर लो। मैं कहना रेट वो दसो जिते आवाम भी आमीन कर लवे। फाइनल फुल एंड फाइनल फुल फाइनल 1.30 दी। नंबर दस देना अपना। 0306 नंबर जरा उच्ची आवाज में बोलना। 0306 ठीक हो गया। नाम क्या है? स्टील। केड़ी जगह तो? 15 नंबर चुंगी तो। ठीक हो गया। काल तो मोहब्बत हो जाएगी। मोहब्बत फुल करके दे दसया था। काल तो थोड़ी बहुत। ये जी काल पे मोहब्बत कर लेंगे। ये बच्चा आप देख लें माशाल्लाह, मेल बच्चा है। ये देख लें जी, जिस भाई को समझ में है वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। इसके पास दूसरी बकरी है, साथ में इसके एक पट्ट है। ये चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत पट्ट है। और ये आप बकरी देख लें। बकरी मुँह किने दंद है? मुँह छिगी है। ठीक हो गया। दुध किन्ना दे थल्ले? पाठी पींदी है। ठीक हो गया। मुँह 6 दंद है। ते डिमांड की कर रहे हो दी? अच्छा जी। तुसी दस दो किन्ने दी देनी? फाइनल 80,000 रुपए। नहीं, पक्की आवाज दो जिन्ने दी देनी बकरी। 75,000 दी। फुल एंड फाइनल रेट दसो जिते अपनी बकरी विक जावे। 70 दी फाइनल। हाँ ना, पक्की आवाज। 70। मैं कहना फुल गुंजाइश करके ना दस दो कर लो। मैं कहना निकल जानी है बकरी माशाल्लाह, सोहनी है, निकल जानी है। मैं कहना फाइनल रेट दे दो, जितो रुपया नहीं ना घटाना। मैनू वो रेट दस दो, उस तो बाद नहीं मैं कहना। नहीं दो। हाँ जी 65,000 दी। ये जी 65,000 रुपया इसकी डिमांड कर रहे हैं। ठीक है। साथ में इसके एक पट्ट है, ये चेक कर ले। नंबर दस है ना अपना? 0306 2471 नाम क्या है? शकील। केड़ी जगह तो? 15 नंबर चुंगी तो। ठीक हो गया। काल पे मोहब्बत हो जाएगी ना? इंशाल्लाह। ये जी काल पे मोहब्बत हो जाएगी। ये चेक कर लें, 65,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं। ये चेक कर लें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बच्चा है, नागरा डब्बा है जी। आप इसकी फ्रंट से फेस ब्यूटी चेक कर लें, तोतान कोट में है, वाइट आइज़ है। कान चेक कर लें माशाल्लाह। ये आप इसका प्रिंट देखें, कितना खूबसूरत प्रिंट है। ब्रीडर क्वालिटी का बच्चा है। ये चेक करें माशाल्लाह। ये देखें जी माशाल्लाह, डबल हड्डी में है। ये कितने महीने का? 2.5 महीने का है। डिमांड की कर रहे हो दी? 1.20 देना किन्ने का है? 1.20 वो जान दो, खुदा दा नाम लो। बकरा मैं वेख लिया माशाल्लाह, सोहना बकरा है। देना किन्ने का? नहीं 95,000 तो नहीं ना। देना कितने तक है? एंड पक्की आवाज देनी है हाँ ना? 95 हले बहुत ज्यादा रेट है।
एक रेट दो जिथे बच्चा बेच देना फाइनल। हाँ ना पक्की आवाज फुल एंड फाइनल। ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਖੂਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ? ਕੀ ਖੂਬੀ ਹੈ ਥੋੜਾ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦਿਓ। ਖੂਬੀ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਯਾਰ, ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਹੜੀ ਖੂਬੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਣਾ 95। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ। ਨੰਬਰ 0318 07310। ਨਾਮ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਫਿਜ਼ਾ। ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ? फैसलाबाद जड़ा वाला रोड आखिरी स्टार्ट हो गया। ठीक हो गया। इस तो अलावा भी आ जाना बताओ। ये जी 95,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं। ठीक है, कितने महीने का? 2.5 महीने का बच्चा है। ये चेक कर लें। ये जी इनके पास दूसरा बकरा है, नागरा डब्बा है। ये भी माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट में है। फ्रंट से फेस ब्यूटी देख लें, तोता कोड में है। कान चेक कर लें, डबल हड्डी में बकरा है जी। ये मुँह की है। कच्चा खीरा कितने महीने का है? 9 महीने का। अच्छा खीरा बिल ठीक हो गया। तो यदी की डिमांड कर रहे हो? 1.10 देना किन्ने का है? 85,000। पक्की आवाज हाँ ना? 85,000। जितो रुपया नहीं ना घटाना मैनू वो रेट दस दो। 85,000 थोड़ी बहुत कमी पेशी। 80,000 का होर कर लो कमी पेशी। इस तो अलावा भी है कोई जानवर? ये जी दूसरी साइड का प्रिंट देख लें, माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट है। ये वाइट आइज नहीं है? नहीं, ये ब्राउन है। ब्राउन आइज। ठीक हो गया। ये जी चेक करें, माशाल्लाह खूबसूरत जोड़ी है। ये किन्ने किन्ने महीने दे है? 8 महीने का वाला है 5 महीने का। ठीक हो गया। तो डिमांड की कर रहे हो इन्हों की? 1,20,000 जोड़े का। कल्ले कल्ले का रेट दस। 95,000 दे 55 दे जेड़ा जोड़ा लेना ते 55। ठीक हो गया। जोड़ा लेना? जोड़ा लेना ते 95। ये जी 55,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं और इसका 45,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। ठीक है जी, चेक कर लें आप, माशाल्लाह खूबसूरत है। खीरे बच्चे किन्ने किन्ने महीने दे दसे? ठीक हो गया। ये जी 8 महीने का ये वाला और ये 4 महीने का। ठीक हो गया। इस तो अलावा भी है कुछ जानवर? दिखाओ। ये जी इनके पास एक छतरा भी मौजूद है। ये चेक कर लें, माशाल्लाह खूबसूरत छतरा है। फ्रंट से फेस ब्यूटी चेक कर लें। ये किन्ने महीने का? ये हैगा तकरीबन 10 महीने का। ठीक हो गया। यदी की डिमांड कर रहे हैं? 55,000 रुपया देना किन्ने का? 45,000। पक्की आवाज हाँ ना? 45। जितो रुपया नहीं घटाना मैनू वो रेट दस किन्ने का? 45। थोड़ी बहुत कमी पेशी कर लो। मैं देखो 50 तो 55 तो 50 नहीं किया। ਆਪਾਂ ਦੇਣ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ 45,000। नंबर दस देना अपना। 0318 07310। नाम क्या है? मोहम्मद फिजा। ठीक हो गया। बाकी काल पे मोहब्बत हो जाएगी। ये जी काल पे मोहब्बत हो जाएगी। ये चेक कर लें, 45,000 रुपया डिमांड कर रहे हैं। जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरी है। साथ में इसका एक बच्चा है, लैलपुरी बीतल ब्लैक ब्यूटी में है। ये चेक करें, माशाल्लाह बच्चा आप देख लें, मेल बच्चा है। फ्रंट से फेस ब्यूटी चेक कर लें इसकी। ये देखें जी, तोता कोट में है। कान चेक कर लें, माशाल्लाह वाइट आइज में है जी। ये देख लें जी, ये आप इसकी टेल देख लें। बच्चा कितने महीने का है? 1 महीने का। ये जी आप बकरी देख लें, बकरी की फ्रंट से फेस ब्यूटी देख लें, कान चेक कर लें। ये मुँह कितने दंद है? 2 दंद। दुध कितना बकरी थले? दिखाओ जरा। ये जी आप इसका हवाना देख लें। ये देखें जी, और ये आपको पीछे से दिखा देते हैं। ये देखें, टक्का तो नहीं लगा? दूध की धार मार के दिखाई जरा। ओके हो गया। दूसरा दहा। ये जी हवाना इसका बिल्कुल ठीक है। ये चेक कर लें। ये देखें जी, फीड कर रहा है बच्चा, माशाल्लाह। ये देखें जी। अच्छा की डिमांड कर रहे हो जी? 2.5 लाख रुपया देना किन्ने दा? बकरी मैं क्या देनी किन्ने दी है? जिन्ने दी देनी मैनू वो रेट दसो।
जिन्ना ਇਹਦਾ ਮੁੱਲ ਬੰਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਰੇਟ ਦੱਸ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇਰਾ ਨੰਬਰ ਲਾਈਏ। ਗਰਮੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ 230 ਹਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਪੱਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਦੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ। ਹਾਂ ਨਾ ਕਿੰਨਾ 230 ਹਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੇਟ, 2 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆਈਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ। ਨਹੀਂ फाइनल रेट दस, उस तो बाद नंबर लाइए तेरा। 230 है, नंबर दस नहीं अपना। 0346 नाम क्या है? अब्दुल्ला। केड़ी जगह तो? चारधाम। ठीक हो गया। ये जी 2,30,000 रुपया डिमांड कर रहे हैं, साथ में इसके एक बच्चा है। ठीक है जी। बकरी के नीचे कितना 3 किलो दूध है, 2 टाइम का। ये जी ठीक हो गया। बाकी जिस भाई को समझ में आए इनसे रब्ता कर लीजिएगा। रेट फिक्स नहीं है, कॉल पे मोहब्बत कर लेंगे। कॉल पे हो जाएगी ना मोहब्बत, ये जी कॉल पे मोहब्बत हो जाएगी। ये अब बकरी थोड़ी तोड़ के थाई इधर, ये जी ये देख लें जी माशाल्लाह, ये बच्चा देख लें, बकरी देख लें। घुमा आगे, ये देखें जी। जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। 230 डिमांड कर रहे हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरी है, फैसलाबाद बकरा मंडी में मौजूद है। बकरी की आप फेस ब्यूटी चेक कर लें माशाल्लाह, पूरी वाइट कलर में है माशाल्लाह। इसके आप ये थान चेक करें जी, गुलाबी थान है इसके। ये देखें कितना दूध है कहते थले, 2 किलो। मुँह की नहीं है, ये देखें 6 दांत में। की डिमांड कर रहे हो दी? 90,000 रुपया। देनी किन्ने दी है? पक्की आवाज हाँ ना। जितो रुपया नहीं ना घटाना मैनू वो रेट दस, उस तो बाद नहीं मैं कहना। थोड़ी जी कर लो कमी पेशी, उस तो बाद नंबर लाइए। कोई 5-10 से घट करो। बकरी माशाल्लाह सोनी, थोड़ी जी गुंजाइश कर दो, उस तो बाद नंबर ला। 75,000 दी। नंबर दस देना। 0308 780 46। नाम क्या है? काशी। केड़ी जगह तो? इतना झंडा सिंह। ये जी 75,000 रुपया इस बकरी की डिमांड कर रहे हैं। जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। बाकी रेट फिक्स नहीं है, कॉल पे थोड़ी बहुत मोहब्बत कर लेंगे। ये जी कॉल पे मोहब्बत कर लेंगे। बकरी थोड़ी तोड़ के दाना इधर, ये चेक करें जी माशाल्लाह। दूसरी साइड भी दिखा, ये देखिए जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरी है, फैसलाबाद बकरा मंडी में मौजूद है। बकरी आप देख लें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। फ्रंट से फेस ब्यूटी देख लें, तोतान कोट में है, कान चेक कर लें माशाल्लाह। फ्रंट से आप इसकी चेस्ट देखें, ये देखें माशाल्लाह, डबल हड्डी में बकरी है। अच्छा बकरी की हाइट की नहीं है? बकरी की हाइट कितनी है? 40-45 इंच। ठीक हो गया। तो की डिमांड कर रहे हो दी? 2 लाख रुपया। मुँह की है? मुँह 6। जवान बकरी है। ठीक हो गया। तो गब्बन है? 2 महीने की गब्बन है। कन्फर्म गब्बन है? गारंटी ना? ठीक हो गया। तो यदि हुण मैनू पक्की जी आवाज़ दो जिन्ने दी देनी है। पक्की आवाज़ हाँ ना, जितो रुपया नहीं ना घटाना मैनू वो रेट दसना। बकरी अपनी इंशाल्लाह विक जानी है। नहीं 1.5 हले ज़्यादा वा। जो यदी डिमांड बनती मैनू वो रेट दस दो, उस तो बाद तुहाडा नंबर ला देना। फुल एंड फाइनल रेट दसो ताकि देखने वाले भी पता चले। हाँ जी 140 कमी पेशी दिल की गल कर दो जिन्हें दी देनी, उस तो बाद तुहाडा नंबर ला देना। पक्की गल करनी है। इको ही 120 दी। नंबर दस देना अपना। 0306 92 30 388। नाम क्या है? अकबर। केड़ी जगह तो? D-Tab। ठीक हो गया। बकरी थोड़ा तोड़ के दिखाना। ये जी आप बकरी देख लें माशाल्लाह, खूबसूरत बकरी है। ये देखें जी माशाल्लाह, ये देखें, ये दूसरी साइड का प्रिंट है माशाल्लाह।
ये जी बाबा जी के पास 3 बकरियां, ये चेक कर ले माशाल्लाह खूबसूरत बकरियां, ठीक है। ये भी देख लें आप। ये मुँह किने किने दंद है? 6 तिने 6 दंद है, ठीक हो गया। ये गब्बन ने के खाली ਆ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਕਰਾਸ ਹੈ ए 2 महीने की क्रास है वाली, ਉਹ 1.5 ਮਹੀਨੇ 1.5 महीने की केड़ी है फ्रंट वाली? ये जी ये 1.5 महीने की क्रास है ये वाली, और ये बाकी जो है ना 2-2 महीने की क्रास है। ये गब्बन कन्फर्म करके दोगे? डिमांड की कर रहे हो इन्हां दी? ਡਿਮਾਂਡ ਇਹਨਾਂ 2.5 लाख रुपया देनियां किन्ने दी हैं? ਦੇ ਦੇਾਂਗੇ 2.30 दी हैं। पक्की आवाज देनी है, हाँ ना? कली कली का रेट दस दियो। तिन्ने कट्ठियां ही देनियां, कली कली नहीं बेचनी? कली कली का भी रेट दस दियो। 70 नहीं 70 बहुत ज्यादा ले। ਚਲੋ 65000 नहीं 65 नहीं, मैनू वो रेट दियो जिते अपनी बकरी निकल ਹਾਂ जाए। ਨਾ ਹੋਣੀ हाँ ना दस दियो। 60000 ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਿਨਾਂ ਚ ਫੜ 60,000 दी थोड़ी जी कर लो, होर कमी ਉਹ पेशी ਫੋਨ ਤੇ ਕਰ ਲਾਂ फोन ते करनी। ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ बाबा जी नंबर दस देना अपना एक बारी। 0306 92 30 388 नाम क्या है? ਮੁਹੰਮਦ ਅਕਬਰ केड़ी ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ जगह? ਛੱਡ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ठीक हो गया। ये जी ਛੱਡ ਦੇ ਇਹਦਾ ਕਿੰਨੇ ਛੱਡ 60 हज़ार रुपया इनकी डिमांड कर रहे हैं, ठीक है, एक बकरी की। जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। बाकी रेट फिक्स नहीं है, ये काल पे मोहब्बत हो जाएगी। काल पे मोहब्बत हो जाएगी या दसिया दसो? ਹੋਏਗੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ थोड़ी बहुत ही होएगी, थोड़ी ज़्यादा कर लेना। ਕਿਰਾਏ ਜੋ ਕੇ ਕਰ ਲਾਂ ठीक हो गया। ये जी काल पे हो जाएगी, आप इनसे काल पे बात करेंगे ना, इंशाल्लाह मज़ीद कमी पेशी कर देंगे। ओके हो गया। ये जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत लाट है बकरियों की, ये चेक कर ले माशाल्लाह। ये देखें जी, टोटल कितनी है बकरियां जी? टोटल आप बदिया ये 3 3 6 2 8 28 8 बकरियां हैं, हाँ जी ठीक हो गया। ये बकरियां नहीं है, अच्छा पट्ठा ही ने पट्ठा मां ये माशाल्लाह ये 6 खीड़ियां वा आ 2 दोदियां आ दोंदियां में एक आ दोंदी है एक और दोंदी है बस एक आ दोंदी है, एक आ नागरी दोंदी है, ठीक हो गया। ये अंसर दोनों पट्ठा ठीक है, आ जेड़ियां ये बच्चियां ने कुछ 4 महीने की कोई 5 महीने की ठीक हो गया। ਤੇ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ? ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਪੁੱਠੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈਗੀ 55000 55000 ਰੁਪਇਆ ਹਾਂਜੀ। ਫੀ ਪੁੱਠੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਪੁੱਠੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਲਾਦਾ ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਲੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਮਾਰ ਦਿਓ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਤੇ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਫਿਰ ਗਿਆ, ਉਦਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਪੱਕਾ ਜਿਹਾ ਰੇਟ ਦੇ ਦੇਣਾ ਪੁੱਠੇ ਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਇੰਨੇ ਤੱਕ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਆ ਹਾਂਜੀ ਫਾਈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਲਵੇ ਹਾਂਜੀ, ਡਿਮਾਂਡ 55000 ਜੇ 45000 ਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਦੇ ਦਾਂ। ਫੀ ਪੁੱਠੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਹਾਂਜੀ ਪੁੱਠੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ। 0307 068 0306 ਨਾਮ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ? ਸਮੁੰਦਰੀ ਰੋਡ ਅਬਦੁੱਲਾਪੁਰ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਾਲ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਈਏਗੀ ਨਾ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, गुजारिश निकली जरूर करेंगे। ठीक हो गया। ये जी काल पे मोहब्बत कर लेंगे, रेट आपको बता दिए, ठीक है। जिस भाई को समझ में आए खूबसूरत कौन सी बकरी लगे, एक दो लेना वा कैमरा मार दो भी कली कली लानी भी मैनू आ पसंद आ फिर उस हिसाब नाल रेट हो जाए। ठीक हो गया। ये जी चेक कर लें, ये जी जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। 45,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं, काल पे मोहब्बत हो जाएगी।